माय चैनल। आप देख रहे हो बेबी तुषार, मैं हूं सुदे। सो गाइस, आज मैं इधर लाया हूँ वीडियो गेम, सब रेट्रो वीडियो गेम। तो ये मैंने पहले एक बार खोल लिया लेकिन पूरा नहीं खोला है। ये पूरा सील पैक्ड है, देख सकते हो। टेप लगा हुआ है, इधर टेप लगा हुआ है। और यहाँ पर एक और है रिमोट में से बाहर क्यों दिया? ये सब तो बोलते हैं कि ये काम नहीं करता। अब देखते हैं ये काम करता है क्या नहीं करता है। काश, आई होप कि काम कर जाए। अब इसको पहले खोलते हैं। इसको खोलने का एक्साइटमेंट है क्योंकि यही तो मेन चीज़ है ना। इसको टेप निकालते हैं ना, मोटा टेप है। अरे फट गया। ये दोनों हाफ में फट गया। इसको जोड़ देते हैं, चलो जोड़ देते हैं। इसको पीछे लगा देते हैं इधर ऐसे। नहीं छोड़ो, है चिपक मत। चलो छोड़ो इसको। अभी इसको खोलते हैं। क्या क्या है? और पकड़े ना कुछ है। पहले मिलता है हम लोगों को एक, ये क्या बोलते हैं इसको? अरे भूल गया मैं इसको, क्या बोलते हैं। अरे हाँ, इसका गेमिंग मेन बॉडी। ये हम लोगों के पास एक यूजर मैनुअल। वीडियो में मैंने देखा है बहुत बड़ा बड़ा दिखाते हैं, मेरे को छोटा मिला है। एक है हमारे पास लिथियम आयरन बैटरी। एक है इसका चार्जिंग केबल, और टीवी में कनेक्ट करने के लिए जो जैक होता है वो। इसको पहले सब कुछ खोल लेता है ऐसे। इसको मैं नहीं खेलूँगा क्योंकि ये अभी मैं नहीं लगाने वाला हूँ। तो पहले इसको लिथियम आयरन बैटरी इसके अंदर पहले ये करते हैं। रुकिए, कैसे लगाते हैं? ऐसे हो चुका है, देख लेते हैं ऑन हो रहा है कि नहीं। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसके कितने ये एक ऑन ऑफ का है, ये देखो। और ये है चार्जिंग पोर्ट, ये है ये टीवी का जैक के लिए, और यहाँ पर एक है वॉल्यूम बटन। और रिमोट में तो कुछ नहीं है। ओह सॉरी, ये चार्जिंग पोर्ट है। और ये जो इसको अडेप्टर, इसको क्या कहते हैं, अडेप्टर बोल रहा हूँ। ये जो वायर है उसको कनेक्ट करने के लिए। यूज़र मैनुअल में थोड़ा पढ़ लेता हूँ कि येलो रेड वीडियो ऑडियो इसको पहले अभी चालू करते हैं। इसको मैं आपको ऐसे घुमा। गाइस ये देखो, इसको पहले इंग्लिश पे सेट करते हैं। अभी के लिए फ़िलहाल मैं सुपर मारियो खेलता हूँ। पहले मैं 2 प्लेयर्स खेलूँगा। तो ये जैक मैं इसके अंदर लगा देता हूँ। मैं नॉर्मल नहीं खेल के मैं आपको दिखा रहा हूँ। अरे यार, एक हाथ से गाइस करना रुक।